डॉम्स गौरव प्लास्टिक क्रियॉन्स कलर 24 शेड्स, बहुत ही बेस्ट क्वालिटी के साथ में वैक्स क्रियॉन्स देखने को मिलेगा गाइज यहाँ पर आपको 24 शेड के साथ में। क्वालिटी की बात करें बहुत ही शानदार क्वालिटी डॉम्स के प्रोडक्ट आते हैं जो आप कलरिंग वगैरह में यूज़ कर सकते हो। चलिए हम इसको ओपन करके देखते हैं। जैसे ओपन करते हैं यहाँ पर देख सकते हो गाइज बहुत ही शानदार कलर यहाँ पर आपको देखने को मिले, जिसकी प्राइस है मात्र 160 रुपीज़ के अंदर बेस्ट क्वालिटी देखने को मिल जाएगी यहाँ पर आपको, जिसके अंदर आपको शॉर्पनर वगैरह भी देखने को मिलेगा। ऐसे आगे न्यू वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब एक बार जरूर कर लें।